Hello viewers, this is Professor Dr. Waseem Ae Khan from Sri Shivaji Law College Parbhani, Maharashtra. I welcome all the viewers to the lecture series of Insurance Law. So today we will discuss the concept of group insurance. Group insurance kya hai? Kaun kaun kar sakta hai? Ye hum ye particular chapter mein discuss karne ja rahe hain. So let us proceed towards our topic. So the introduction of group insurance is that the life insurance policy can be issued to individual as well as to groups. So we knows very well that the life insurance policy can be issued to the individual as well as to the group of people. So life insurance policy main akela bhi bana sakta hun. I can prepare a life insurance contract. To main meri life pe life insurance contract bana sakta hun. In the same way, if I belongs to a certain group, recognized group ko main belong karta hun. So being a member of that particular group, my life can be insured under the group insurance policy. To main agar kisi group ka member hun, to group ka member rehte hue main group insurance ka part and parcel ban sakta hun. Life of large number of people are covered under a single policy in case of a group insurance. So whenever the life of large number of person, various person is covered under a single policy, that policy is known as a group insurance contract. Suppose if 50 to 100 peoples are there and they are covered under a single policy, it means that policy is a group insurance contract. So bahut sare number of person ko, bahut sare person ko ek hi policy mein cover karna, ye hota hai group insurance contract, group insurance policy. So group insurance can be taken by the recognized group for providing protection to their employees' life. So group insurance can be taken by any person, by the employer, for the purpose of providing protection to the life of his employees. Suppose if I am an employer and I am having more than 100 employees, then for the purpose of protecting the life of that employees, I can prepare a group insurance policy. So my group insurance policy bana sakta hun, kyunki main employer hun aur pure employees mere hain, main unki life ko protect karne ke liye group insurance policy bana sakta hun. To baat ek dhyan mein rakhna bahut zyada zaruri hai ki group insurance banate waqt the person whose life is protected in a group insurance policy, he must be a member of that particular group. Wo group ka member hona chahiye. That group must be a recognized group. Hum 5-7 log milkar ek jagah aakar group insurance policy nahi bana sakte hai. The group must be a recognized group. Sirf ek policy banane ke liye 4-5 log, 10 log, 20 log, 50 log ek jagah aagaye. और उन्होंने अगर ग्रुप इंश्योरेंस पॉलिसी बनाना चाहे तो वो ग्रुप इंश्योरेंस पॉलिसी नहीं बना सकते. वो इसलिए नहीं क्योंकि वो रिकॉग्नाइज्ड ग्रुप नहीं है. तो ग्रुप मस्ट बी रिकॉग्नाइज्ड. तो ग्रुप रिकॉग्नाइज्ड होना चाहिए इफ दे वांट्स टू प्रिपेयर अ ग्रुप इंश्योरेंस कॉन्ट्रैक्ट. वो ग्रुप इंश्योरेंस कॉन्ट्रैक्ट अगर वो बनाना चाहते हैं तो. और ग्रुप इंश्योरेंस पॉलिसी कंटिन्यू रहेगी. सपोज मैं एक मेंबर हूं ग्रुप का, तो जब तक मैं वो ग्रुप का मेंबर रहूंगा, ग्रुप का मेंबर रहते हुए अगर मेरी डेथ हो जाती है तो मेरे रिप्रेजेंटेटिव को पॉलिसी अमाउंट मिलेगा. बट ग्रुप का मेंबर मैं था, बाद में वो ग्रुप का मेंबर मैं नहीं रहा, निकल गया ग्रुप से मैं. फॉर एग्जांपल कि मैं रिटायर हो गया, तो रिटायरमेंट होने के बाद मैं ग्रुप का मेंबर नहीं हूं. तो आफ्टर रिटायरमेंट आई सीज टू बी अ मेंबर ऑफ दैट पर्टिकुलर ग्रुप एज वेल एज आई सीज टू बी अ मेंबर ऑफ दैट ग्रुप इंश्योरेंस कॉन्ट्रैक्ट. तो जैसा मैं ग्रुप का मेंबर नहीं रहा तो मैं ग्रुप इंश्योरेंस पॉलिसी का भी मेंबर नहीं रहूंगा. उसके बाद मुझे जो कुछ होगा उसके लिए इंश्योरेंस कंपनी रिस्पॉन्सिबल नहीं रहेगी. तो यह बात ध्यान में रखना जरूरी है. ग्रुप इंश्योरेंस कॉन्ट्रैक्ट में मैच्योरिटी अमाउंट नहीं होता है. ग्रुप का मेंबर रहते हुए अगर कुछ होता है तभी उसको पॉलिसी का अमाउंट मिलेगा. मैच्योरिटी अमाउंट ग्रुप इंश्योरेंस कॉन्ट्रैक्ट में नहीं होता है. सो कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ ग्रुप इंश्योरेंस कॉन्ट्रैक्ट आर देयर. इट शुड बी homogeneous by nature of occupation. So it should be homogeneous by nature of occupation. So same kind of
nature of occupation must be there. Okay, suppose if I am a lecturer of law college, so all the members of law college may be insured under a group insurance contract. Why? Because there is a homogeneous nature of occupation. Okay, same kind of occupation है कि अगर वो जो law college है उसका principal से लेके पीयून तक they are part and parcel of law college, वो एक ही kind के एक ही दायरे में वो आ रहे हैं, तो ऐसा है तभी group insurance contract बना सकते हैं, otherwise बिल्कुल नहीं बना सकते हैं. तो एक ही type का occupation अगर है person का, group of person का, तब वो group insurance policy बना सकेंगे, नहीं तो नहीं. Second characteristics is insurance must be incidental. That is, the group must not be formed mainly for the purpose of obtaining insurance. So insurance must be incidental. So first of all, group shall be formed, and later on the group insurance can be availed. तो पहले group होना जरूरी है, उसके बाद group insurance contract लिया जा सकता है. So the group must not be formed mainly for the purpose of obtaining insurance. सिर्फ के भाई ग्रुप इंश्योरेंस पॉलिसी अकेला रहते हुए मैं नहीं बना सकता, तो एक ग्रुप फॉर्म करके ग्रुप इंश्योरेंस पॉलिसी बनाएंगे, ऐसा बिल्कुल भी नहीं चलेगा. सो इंश्योरेंस मस्ट बी इंसिडेंटल, तो ग्रुप पहले से ही तैयार होना जरूरी है. द ग्रुप मस्ट हैव अ सिंगल सेंट्रल एडमिनिस्ट्रेटिव मशीनरी टू एक्ट ऑन बिहाफ ऑफ ऑल मेंबर्स. सो द ग्रुप मस्ट हैव अ सिंगल सेंट्रल एडमिनिस्ट्रेटिव मशीनरी. सपोज इफ देयर इज अ लॉ कॉलेज, प्रिंसिपल इज एडमिनिस्ट्रेटिव मशीनरी, तो पूरे मेंबर के तरफ से रिप्रेजेंट कौन कर रहा है? प्रिंसिपल रिप्रेजेंट कर रहा है. वैसा ही अगर एक फैक्ट्री है तो एम्प्लॉयर रिप्रेजेंट कर रहा है एम्प्लॉई को. तो ग्रुप ऐसा होना चाहिए कि वो ग्रुप को किसी ना किसी ने रिप्रेजेंट करना चाहिए, तभी ग्रुप इंश्योरेंस पॉलिसी ली जा सकती है, अदरवाइज नॉट. देयर शुड बी एंट्री एंड एग्जिट ऑफ मेंबर एवरी ईयर. तो ग्रुप में मेंबर का आना जाना लगा रहना चाहिए. फॉर एग्जांपल लॉ कॉलेज है, सो लॉ कॉलेज में जितने मेंबर है वो सब मेंबर एक एज के नहीं होंगे, एज में डिफर. सो कोई रिटायर होगा तो नया अपॉइंटमेंट होगा, रिटायर होगा नया अपॉइंटमेंट होगा, तो मेंबर आते जाते रहेंगे. तो ये भी एक इसेंस है, ये भी एक करेक्टरिस्टिक्स है ग्रुप इंश्योरेंस कॉन्ट्रैक्ट का. तो एक मेंबर गया दूसरा मेंबर ऐड होगा ग्रुप इंश्योरेंस कॉन्ट्रैक्ट में, लाइक दैट. सो दिस इज ऑल्सो वन ऑफ द कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ ग्रुप इंश्योरेंस कॉन्ट्रैक्ट. नाउ डिफरेंट टाइप ऑफ ग्रुप्स दैट कैन बी इंश्योर्ड अंडर द ग्रुप इंश्योरेंस पॉलिसी. एम्प्लॉयर एंड एम्प्लॉई ग्रुप्स, पहला ग्रुप जो है वो एम्प्लॉयर एंड एम्प्लॉई का ग्रुप है. फॉर एग्जाम्पल दिस इज अ ग्रुप ऑन द लेफ्ट साइड ऑफ स्क्रीन द एम्प्लॉयर इज देयर, ऑन द राइट साइड ऑफ स्क्रीन द एम्प्लॉईज आर देयर. सो एम्प्लॉयर एंड एम्प्लॉईज ग्रुप, सो अंडर सच सर्कमस्टांसेस दिस पर्टिकुलर एम्प्लॉयर विल रिप्रेजेंट द एम्प्लॉईज एंड कैन प्रिपेयर अ ग्रुप इंश्योरेंस कॉन्ट्रैक्ट. तो ये एम्प्लॉयर एम्प्लॉई को रिप्रेजेंट करके ग्रुप इंश्योरेंस कॉन्ट्रैक्ट बना सकता है डेफिनेटली. तो अगर कोई मैनेजमेंट है कॉलेज चला रहा है, तो मैनेजमेंट अपने पूरे एम्प्लॉई को ग्रुप इंश्योरेंस कॉन्ट्रैक्ट में इंश्योर कर सकता है. वैसा है कि अगर कोई फैक्ट्री है, फैक्ट्री एम्प्लॉयर है, उसने एम्प्लॉयज को हायर किया है, तो वो एम्प्लॉयज को ग्रुप इंश्योरेंस कॉन्ट्रैक्ट बना सकता है. तो ये पहला है कि एम्प्लॉयर एंड एम्प्लॉई ग्रुप, तो ये ग्रुप इंश्योरेंस कॉन्ट्रैक्ट यहां पर हो सकता है. नेक्स्ट वन इज क्रेडिटर एंड डेटर्स ग्रुप. सो ऑन द लेफ्ट साइड ऑफ अवर स्क्रीन द क्रेडिटर इज देयर, एंड ऑन द राइट साइड ऑफ अवर स्क्रीन डेटर्स आर देयर. तो हम देखते हैं कि बैंक यूज टू गिव अ लोन टू द डिफरेंट पर्सन. तो इन दिस सेंस द बैंक विल बी द क्रेडिटर, और जिसको लोन दिया वो सब डेटर हो गए. तो उस सिचुएशन में क्या होता है कि बैंक अपने आप को सिक्योर करने के लिए जितने मेंबर को उसने डेट दिया है, कर्ज दिया है, उनके ग्रुप को वो इंश्योर कर सकता है. सो क्रेडिटर और डेटर का एक ग्रुप है, तो क्रेडिटर कैन अवेल अ ग्रुप इंश्योरेंस पॉलिसी ऑन द लाइफ ऑफ डेटर. सो फॉर एग्जांपल के वो अगर डेटर की डेथ हो भी जाती है, अब डेटर ग्रुप का मेंबर कब तक रहेगा? जब तक वो अपना कर्ज चुका नहीं देता. कर्ज चुका लिया उसने तो उसकी लायबिलिटी खत्म हो गई, वो ग्रुप का मेंबर रहेगा भी नहीं. अगर जब तक वो ग्रुप का मेंबर है और डेटर की डेथ हो जाती है, तो उस सिचुएशन में क्रेडिटर वो जो लॉस है वो इंश्योरेंस कंपनी से क्लेम कर सकता है. तो क्रेडिटर एंड डेटर ग्रुप है, ये भी एक पॉलिसी बन सकती है.
नेक्स्ट वन इज प्रोफेशनल ग्रुप. अब प्रोफेशनल ग्रुप में देखिए डॉक्टर्स के, डॉक्टर्स का एसोसिएशन है, अगर डॉक्टर का एक ग्रुप है तो दे कैन प्रिपेयर अ ग्रुप इंश्योरेंस कॉन्ट्रैक्ट. रिकॉग्नाइज्ड अगर एसोसिएशन है, रिकॉग्नाइज्ड ग्रुप है, तो डॉक्टर्स मिलके ग्रुप इंश्योरेंस कॉन्ट्रैक्ट बना सकते हैं. किसी भी डॉक्टर की जब तक वो ग्रुप का मेंबर है, अगर डेथ होती है तो उसको पॉलिसी अमाउंट मिलेगा. लॉयर्स का ग्रुप है, दे कैन प्रिपेयर अ ग्रुप इंश्योरेंस कॉन्ट्रैक्ट. तो लॉयर का जो भी ग्रुप है, उनका जो एसोसिएशन है, तो वो एसोसिएशन के जरिए दे कैन इंश्योर देयर लाइफ अंडर ग्रुप इंश्योरेंस कॉन्ट्रैक्ट. देन इंजीनियर्स, इंजीनियर्स का अगर ग्रुप है, द ग्रुप ऑफ इंजीनियर्स कैन बी इंश्योर्ड अंडर द ग्रुप इंश्योरेंस कॉन्ट्रैक्ट. तो ये भी ग्रुप इंश्योरेंस कॉन्ट्रैक्ट में इंश्योर कर सकते हैं खुद को. और अदर ग्रुप्स है, जैसा कि कोऑपरेटिव सोसाइटीज है. हम देखते हैं कि मेट्रोपॉलिटन सिटीज में बहुत से कोऑपरेटिव सोसाइटीज होते हैं. तो जितने कोऑपरेटिव सोसाइटीज के मेंबर है वो एक ग्रुप है, और वो कोऑपरेटिव सोसाइटीज के मेंबर को भी ग्रुप इंश्योरेंस पॉलिसी का बेनिफिट वो ले सकते हैं. देन मेंबर्स ऑफ रेसिडेंशियल सोसाइटीज. अब रेसिडेंशियल सोसाइटीज है बहुत सारे मेट्रोपॉलिटन सिटीज में, तो जितने मेंबर है वो रेसिडेंशियल सोसाइटीज के, दे कैन प्रिपेयर अ ग्रुप इंश्योरेंस कॉन्ट्रैक्ट. वो ग्रुप इंश्योरेंस कॉन्ट्रैक्ट प्रिपेयर कर सकते हैं. तो ये है डिफरेंट टाइप्स ऑफ ग्रुप इंश्योरेंस कॉन्ट्रैक्ट. सो दीज आर द पर्टिकुलर पोर्शन ऑफ ग्रुप इंश्योरेंस कॉन्ट्रैक्ट. तो यहाँ पर ग्रुप का मेंबर होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, और ग्रुप का मेंबर जब तक रहेगा तब तक ही उसको बेनिफिट मिलेगा पॉलिसी का, तब तक नहीं. और ग्रुप इंश्योरेंस कॉन्ट्रैक्ट में जो प्रीमियम रेट होता है वो बहुत कम होता है. और ग्रुप इंश्योरेंस कॉन्ट्रैक्ट की एक खास बात ये भी है कि ग्रुप इंश्योरेंस कॉन्ट्रैक्ट में अलग अलग उम्र के पर्सन एक ही पर्टिकुलर पॉलिसी में कवर हो सकते हैं. So this is a provision of group insurance contract. I hope you like this video. If you like this video, please subscribe my channel, hit the notification button and hit the like button and share this video with your friends. Thank you. Thank you very much.